Today we are going to give a detailed demonstration of the pump manager, how we can use this pump manager and what will be the different functionalities of the pump manager, how we can enter the data in a pump manager, and how we can get the how we can get the data from the pump manager, what will be the different types of reports available with the pump manager, how we can configure the pump manager. All the details where I am going to share with you today. Okay. So pump manager is what a best pump management software. Web and mobile applications are also available with that particular software. It is also available in a desktop application also. So we can go through short. Pump manager is very popular because of user friendly, cost effective and affordable. Completely paperless work, get all reports on single click. ओके पंप मैनेजर के दो वर्जन्स अवेलेबल है, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन. ऑनलाइन एंड मोबाइल एप्लीकेशन एंड डेस्कटॉप एप्लीकेशन. ऑनलाइन वर्जन में आपको वेब एप्लीकेशन मिलेगा, मोबाइल एप्लीकेशन मिलेगा, टैब कंपैटिबिलिटी मिलेगी, और डेस्कटॉप एप्लीकेशन में आपको सिर्फ डेस्कटॉप एक्सेस मिल सकता है. बेनिफिट्स में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स है पंप मैनेजर के. टैली इंटीग्रेटेड रिपोर्ट मिल सकते हैं आपको. यूज़र फ्रेंडली यूआई है और इजी टू यूज़ है, कोई भी इजीली इसको यूज़ कर सकता है. कहीं से भी हम लोग इसको एक्सेस कर सकते हैं बिकॉज ऑफ टैब कंपेटेबिलिटी एंड मोबाइल कंपेटेबिलिटी. कम्प्लीटली पेपरलेस वर्क है. हम लोगों को एक क्लिक के ऊपर फाइनेंशियल हेल्थ निकाल सकते हैं, फाइनेंशियल फ्रॉड्स फाइंड आउट कर सकते हैं, लाइक दैट. फीचर्स में काफ़ी सारे फीचर्स आप लोगों को पंप मैनेजर में अवेलेबल मिलेंगे, जैसे कि परचेस मैनेजमेंट है, सेल्स मैनेजमेंट एंड नोजल मैनेजमेंट है, और नोजल वाइज सेल है. वेरिएशन एंड स्टॉक मैनेजमेंट इज देयर. क्रेडिट क्लाइंट अलोंग विद द क्रेडिट क्लाइंट एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन, हैंड लोन मैनेजमेंट इज ऑल्सो देयर. एक्सपेंस शॉर्ट एंड एडवांस मैनेजमेंट्स आर देयर. बिलिंग एंड अकाउंटिंग इज ऑल्सो वी कैन मैनेज. सो इन शॉर्ट वी कैन से ऑल द मॉड्यूल्स वी आर कवर्ड इन अ पंप मैनेजर. If you are purchasing a pump manager, so you don't need to go forward any other supporting softwares like Tally and all for accounting. Pump manager has a very easy daily entry process. That is, we can say a day start, purchase, sale, variation, entry, retro card entry, credit client entry, payment entry, and daily expenses. Just you can enter this data with save and next button. So non-technical person or non-skilled person also can handle easily this software. This is the best thing with what pump manager. All the reports we are getting here, that is monthly purchase report, monthly sale report, monthly client, credit client report, other report, expense report aata hai, variation report aata hai, stock report aata hai, check report aata hai, ledger report aata hai. Tally integrated, all the things you will get here, a tally integrated report. Okay, so without wasting time, we can shift to what the demonstration. Okay, initially from setting we have to we can go for what dashboard. It is the dashboard of your Petrobomb software. Here you will get a product, tank, no number of nozzle and ledgers. So initially, before starting your Petrobomb software, we have to configure something. That is what are the different types of products are there. So we can map a product like that by adding the product. Okay. After that, we can go to the tank, configuration of tank. What is the name of tank? What type of product we have to map? What is the balance stock of that particular tank? Tank type कौन सा है, और ट्राइडी हाइट कौन सी है, ट्राइडी वॉल्यूम कौन सा है, लाइक दैट. आफ्टर दैट वी कैन गो फॉर वॉट नोजल. सो इनिशियली वी ऑल्सो एड नोजल ड्यूरिंग द कॉन्फिग्रेशन. वॉट इज द नेम ऑफ द नोजल, वॉट टाइप ऑफ टैंक वी आर गोइंग टू मैप. हम लोगों ने उसको मैप कौन सी, टैंक कौन सी मैप की है, उसका मीटर कौन सा मैप किया, और उसका करंट रीडिंग कौन सा, ये सारी चीज़ें हम लोगों को पहले लेनी पड़ती है. यहाँ पे ऑयल में जाते हैं हम लोग, तो ऑयल में हम लोगों को पूरा ऑयल से रिलेटेड डेटा एक बार वन टाइम हम लोगों को पूरे ऑयल से ऐड कर देने पड़ते हैं.
देन वी कैन गो फॉर वॉट लीजर्स. सो इन लीजर वे आर एड अ लीजर लाइक आई एम गोइंग टू गिव वन डेमो दैट इज इफ आई वॉन्ट टू एड आई यू सी एल कंपनी लीजर सो आई कैन गो विथ वॉट क्रेडिटर देन आई कैन सेव इट. ओके आफ्टर दैट इफ आई वॉन्ट टू एड माई एनी एम्प्लॉई रिलेटेड टू द पम्प सो नाम इज वॉट एक्स वॉज हेड. ओके सो अकाउंट टाइप इज वॉट डायरेक्ट एक्सपेंसेस यू कैन गिव हिम बेसिक सैलरी लाइक 8,000. टारगेट वॉट इज द वॉट विल बी द टारगेट वॉट विल बी द ओपनिंग कैश इफ सम अमाउंट इज वी हैव टू टेकन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर फील्ड सो वी कैन एड द एडवांस ओपनिंग वी कैन राइट हियर मोबाइल नंबर एंड सेव. ओके सो लाइक दैट वी कैन मेंटेन ऑल टाइप ऑफ लीजर हियर. ओके वंस लीजर इज देयर वी कैन ऑल्सो एड द पेट्रोल पेट्रो कार्ड स्वाइप कार्ड. स्वाइप कार्ड में हम लोग फोन पे ऐड कर सकते. सपोज आई वॉन्ट टू एड अ फोन पे सो आई डी बी आई मशीन में डाल दीजिए आप फोन पे एंड एड दिस. ओके आफ्टर दैट ओपनिंग कैश इनिशियली फ्रॉम वेयर जो दिन से हम जिस दिन से हम लोगों को पेट्रोल पम्प स्टार्ट करना है तो उसके ओपनिंग कैश इन हैंड हम लोगों को यहाँ पे देना है. ये सॉफ्टवेयर का सबसे बेस्ट पार्ट ऐसा है कि हम लोग यहाँ पे आपको कैश रिपोर्ट भी देते हैं और डेली रिपोर्ट भी वहाँ पे हम लोग मेंटेन कर सकते हैं सो वी कैन चेक. तो या ये सॉफ्टवेयर में आप लोगों को जो डेली एंट्री करनी है वो डेली लॉग से करनी है. तो यहाँ पे हम लोगों को सिंपल एक काम करना है जैसे कि आज की तारीख है सपोज 17. ओके 17/14 को हम लोग ये कर रहे हैं. यहाँ पे हम लोग पहले इनिशियली एच एस डी का रेट क्या है एम एस का रेट क्या है एच एस डी का प्रॉफिट पर लीटर क्या है एम एस का प्रॉफिट पर लीटर क्या है वो हम लोग ऐड कर देंगे. नेक्स्ट यहाँ से आपको सेव करके नेक्स्ट करना है. नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको कोई परचेस रहता है उस दिन का तो हम लोग वो परचेस के ऊपर जाते हैं. ओके परचेस के ऊपर जाने के बाद में वी कैन टेक द एग्जाम्पल आई फील्ड द डेट ऑफ फॉरवर्ड 1st of March सो वी कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ 1st of March. ओके तो ऐड रेड ऐड करने के बाद में मैंने कुछ परचेस होगा तो मैं परचेस ऐड करूँगा यहाँ से. एंड नेक्स्ट करने के बाद में इफ़ आई परचेस ऑफ सम ऑयल तो आई कैन गो फॉर द एंट्री ऑफ ऑयल दैट पर्टिकुलर सेक्शन सिंपली जस्ट गो टू द नेक्स्ट. ओके देन नो अदरवाइज एंट्री ऑल ओपनिंग ओपनिंग क्वान्टिटी एंड क्लोजिंग क्वान्टिटी. सो ओपनिंग क्वान्टिटी विल ऑटोमेटिकली गेट फ्रॉम द सेटिंग एंड यू हैव टू जस्ट एंटर द क्लोजिंग क्वान्टिटी. रेट ऑटोमेटिकली विल रिट्राई ऑल द डेटा यू विल गेट डायरेक्टली एंड यू कैन ईजिली कैलकुलेट योर टैंक वाइज एंड नो अदरवाइज सेल. आफ्टर दैट वी कैन गो फॉर वॉट द क्रिएशन सिंपली ओपनिंग क्वान्टिटी इज देयर परचेज क्वान्टिटी इज देयर टोटल स्टॉक इज देयर. आई हैव नॉट purchase any kind of fuel on dated what 1st of March तो my purchase is nil. ये सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल रहेंगी. हम लोगों को सिर्फ क्लोजिंग क्वान्टिटी डालना है तो आपको वेरिएशन और अमाउंट यहाँ पर कैलकुलेट होकर ऑटोमेटिकली मिल जाएगी. ऑयल सेल में सारे अपने जितने भी ऑयल हैं वहाँ पर अवेलेबल दिखेगी. सपोज 500 ml टूटी है 120 का उसका स्टॉक है. सपोज आई एम गोइंग टू सेल अ 20 सो बैलेंस स्टॉक इज माई 100 130 का रेट के हिसाब से नहीं आपको कोई रेट चेंज करना है 130 125 के हिसाब से देना है आपको किसी क्लाइंट को तो आप दे सकते हो. तो एट द एंड यू विल गेट द टोटल ऑल्सो एंड वी कैन सेव एंड नेक्स्ट. ओके आफ्टर दैट कोई पेट्रो कार्ड की एंट्री है तो मैं ये टाइप में जैसे मैंने पेट्रो कार्ड की एंट्री की तो आपको वो पेट्रो कार्ड की एंट्री मिल जाएगी. जस्ट सेलेक्ट द कार्ड नंबर टाइप द अमाउंट एंड सेव. ओके नेक्स्ट स्वाइप कार्ड का मैं एग्जाम्पल लेता हूँ. तो स्वाइप कार्ड मेरे पास में IDBI IDFC पेटीएम है. मैं कुछ भी सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे अपॉन अमाउंट डालूंगा मेरा जो भी होगा ऑटोमेटिक बैच नंबर यहाँ पे आ जाता है उसका. वंस वी कैन टाइप ये फोटो का जो ऑप्शन है ये फोटो का ऑप्शन हम लोगों ने यहाँ से दिया है अपने मोबाइल टैप से ऊपर से तो ताकि आप लोग प्रूफ के लिए उसके फोटोज भी निकाल के ले सकते हो. ओके आफ्टर दैट बैंकिंग मुझे मैंने कोई बैंक में डिपॉजिट किया उस दिन में कैश
IDBI में और HDFC में, जस्ट आई एम गोइंग टू टाइप द अमाउंट एंड इंटर। विड्रॉ किया है तो विड्रॉ के ऊपर सेलेक्ट कीजिए, ट्रांसफ़र किया है कोई बैंक से कोई बैंक में तो ये वाला ऑप्शन है, कोई कमीशन कटता है तो कोई कमीशन के लिए हम लोग यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। क्रेडिट क्लाइंट है तो सपोज आई एम गोइंग टू टेक के डोमिनोज इज देयर, तो डोमिनोज का मेरा आउटस्टैंडिंग कितना है तो आई कैन गो फॉर दिस। ओके सो यू कैन एंटर स्लिप नंबर, व्हीकल नंबर, नरेशन, प्रोडक्ट नेम कौन सा है आपका, कौन सा प्रोडक्ट दे रहे हो, उसका रेट। सपोज यहाँ पे मैं एम एस सेलेक्ट करता हूँ तो रेट ऑटोमेटिकली आ जाता है। मैं यहाँ पे अमाउंट डाल देता हूँ, कुछ 5,000 का अमाउंट का डाला तो ऑटोमेटिकली लीटर कैलकुलेट हो जाता है। बिलिंग बिल यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। सो लाइक दैट वी कैन एंटर द क्रेडिट क्लाइंट एंट्री। आफ्टर एंटरिंग द क्रेडिट क्लाइंट एंट्री ऑन व्हेन वी गो फॉर द सेव, सेम एट द सेम टाइम द टेक्स्ट एसएमएस इज गोइंग टू द क्लाइंट। कोई भी क्लाइंट है और कोई भी क्लाइंट की रिसिप्ट आती है, हम लोगों को कोई पेमेंट करता है हम लोगों को, तो हम लोग यहाँ से हम उसका पेमेंट ले सकते हैं। जैसे कि ज़्यादा हुआ कैश पेमेंट किया है तो कैश से एंट्री करेंगे, बैंक किया है तो चेक से किया है तो चेक के पूरे डिटेल देंगे, ऑल द थिंग्स लाइक दैट। आफ्टर दैट हैंड लोन, हम लोगों ने उस दिन किसी क्लाइंट को हम लोगों ने हैंड लोन दिया है, मैं आई हैव नॉट एडेड एनी हैंड लोन हियर। तो यहाँ से हम लोगों को हैंड लोन क्लाइंट जो रहेंगे उनके नाम सेलेक्ट करो कि आप कितना पेमेंट कैसे कर रहे हो, पेमेंट कैश से करो चेक से करो, चेक पेमेंट इज देयर तो यू कैन राइट ऑल द डिटेल्स, यू कैन मेंटेन इट वेरी इजीली। सो एडवांसेस में कोई मेरा पंप के ऊपर का जो बंदा है कोई शॉर्ट आता है उसका और कोई एडवांस लेता है तो आई कैन मैनेज द थिंग्स लाइक दैट। 500 रुपीज़ एडवांस, अदरवाइज 200 रुपीज़ उसके शॉर्ट भी आ सकता है कभी ड्यूरिंग सेलिंग लाइक दैट। ओके नेक्स्ट करते हैं, तो किसी को हम लोगों ने पेमेंट किया है, सपोज बीपीसीएल को पेमेंट करते हैं तो हम लोग ये पेमेंट मोड करते हैं, नॉर्मल पेमेंट मोड है अपना, पेमेंट कर रहे हैं हम लोग आरटीजीएस से तो आरटीजीएस के डिटेल्स डाल दीजिए और सेव कर दीजिए। कोई हमारा कोई एम्प्लॉई है और एम्प्लॉई का हम लोग स्टाफ सैलरी कर रहे हैं और मंथली सैलरी कर रहे हैं तो सैलरी आ जाएंगे यहाँ पे एडवांस, एडवांस और शॉर्ट आउटस्टैंडिंग आता है, आपको जितना भी पेमेंट करना है वहाँ पे हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। आफ्टर दैट हम लोग जाते हैं डे बुक के ऊपर। डे बुक में आपको पूरा इनकमिंग एंड आउटगोइंग का कैलकुलेशन मिलेगा, इट इज़ व्हाट द कंप्लीट कैश फ्लो। हम लोग ने कल ये रहेंगी ओपनिंग कैश, मतलब कल की कैश इन हैंड, ये रहेगा HSD का सेल, ये रहेगा MS1 का टैंक का सेल, MS2 टैंक का सेल, रिसिप्ट कुछ नहीं है, हैंड लोन रिसिप्ट कुछ नहीं है, विड्रॉ कुछ भी नहीं है। आउटगोइंग में हम लोग ने बैंक में इतना डाला है, वाड़की को इतना दिया है, स्वाइप कार्ड को इतना दिया है लाइक दैट, तो ये पूरा अपना आउटगोइंग हो जाएगा। तो उसके बाद में हम लोग यदि उसको डे इन कर देते हैं, ओके तो डे एंड करने के बाद में यू कैन गो फॉर आवर डे शीट। तो मेरी डे शीट यहाँ पे डाउनलोड हो रही है, कंप्लीटेड, सो वी कैन गो फॉर आवर डे शीट ऑल्सो, जस्ट वेट, दिस इज व्हाट ऑल अबाउट द आवर डे शीट। मेरा पूरा 1 मार्च का डिटेल, MS1 का स्टॉक कितना है, MS1 का सेल कितना किया है, MS2 का सेल कितना किया है, वेरिएशन क्या है, ऑयल सेल कुछ भी नहीं था मेरा, बैंक डिपॉजिट क्या है, एडवांसेस क्या है, एक्सपेंसेस क्या है, पेट्रो कार्ड का सेल कितना है, स्वाइप कार्ड का सेल कितना है, क्रेडिट क्लाइंट का क्या कितना दिया है हम लोगों ने, उसके बाद में हम लोग बोल सकते हैं इसका इनकमिंग कितना है, आउटगोइंग कितना है, ये मैनेज किया है, और अवेलेबल टोटल बैलेंस कितना, ओवरऑल अपने पास में बैलेंस है वो भी हम लोगों को यहाँ से मिल जाएगा। तो ये रहेगा अपना डिटेल डे शीट। ओके आफ्टर दैट दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है हम लोगों को यहाँ पे कोई रिपोर्ट्स कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे रिपोर्ट हम लोगों को परचेस रिपोर्ट मिलेगा, परचेस में ओवरऑल परचेस कितना किया है हम लोगों ने,
हम लोग परचेस कितना किया है, उसके बाद में परचेस की एंट्री नहीं की है तो हम लोगों को नहीं दिखेगा वो। उसके बाद में हम लोग सेल की देखते हैं, सेल रिपोर्ट में जाते हैं तो ओवरऑल सेल कितना किया है हम लोगों ने, HSD का सेल कितना किया है, MS का सेल कितना किया है, ऑयल का सेल कितना किया है, टैंक वाइज सेल कितना है अपना, तो मैं टैंक सेलेक्ट कर देता हूँ तो यहाँ पे नोजल वाइज और टैंक वाइज पूरे हम लोगों को सेल मिल जाता है, ओवरऑल सेल कितना है, प्रोडक्ट वाइज सेल कितना है, तो प्रोडक्ट में सेलेक्ट करूँगा यहाँ पे MS, तो वो प्रोडक्ट से रिलेटेड कितने नोजल है और कितना सेल हो चुका है वो पूरा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद में हमारा क्रेडिट क्लाइंट है तो क्रेडिट क्लाइंट का ओवरऑल आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट मिलता है कि कौन से क्रेडिट क्लाइंट का कितना आउटस्टैंडिंग है, क्रेडिट क्लियर रिपोर्ट यहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा। सपोज आई वांट टू चेक डोमिनोज बैलेंस, तो डोमिनोज का आपको पूरा ये मिल जाता है फ्रॉम विच डेट टू विच डेट और उसका बैलेंस कितना है। उसके बाद में स्टाफ में आपको ओवरऑल स्टाफ सेल मिल जाता है कितना हुआ है, हम लोगों ने कितना किया है। उसके बाद में मीटर वाइज सेल रिपोर्ट भी हमारा जनरेट हो जाता है, मीटर नंबर 1 सेलेक्ट करते हैं तो मीटर वाइज सेल कितना है, मीटर नंबर 2 सेलेक्ट करते हैं तो मीटर नंबर 2 का ये पता चल जाएगा हम लोगों को, तो लाइक दैट ऑल द थिंग्स वी कैन मैनेज। पेमेंट रिपोर्ट से तो पेमेंट रिपोर्ट की भी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी, कम कौन सी बच्चों को कितना सैलरी दिया है हम लोगों ने। उसके बाद में प्रॉफिट है तो प्रॉफिट परचेस वाइज प्रॉफिट में जाते हैं तो हम लोगों ने कब कितना किया है और कितने एक्सपेंसेस और कितना पेमेंट किया है और टोटल प्रॉफिट कितना है। सो फ्रॉम दिस डेट टू दिस डेट यू कैन सी फॉर व्हाट और टोटल कितना परचेस है, कितना सेल है, कितना प्रॉफिट है, कितना आउटस्टैंडिंग बचा है। उसके बाद में हम लोग जाते हैं प्रॉफिट वाइज रिपोर्ट में, तो प्रॉफिट वाइज रिपोर्ट में भी हम लोगों को पूरी चीज़ भी मिल जाएंगी कि डेट है, टोटल प्रॉफिट इतना है, HSD का इतना। ऑल द रिपोर्ट्स वी कैन इजीली मेंटेन, एक्सपेंस रिपोर्ट है कौन कौन से एड के अंदर हम लोगों ने कितना खर्चा किया है वो भी सारा यहाँ पे आपको अवेलेबल मिल जाएगा। तो लीजर आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट हम लोग यहाँ से कोई भी क्लाइंट का हम लोग ओवरऑल लीजर आउटस्टैंडिंग देख सकते हैं कि मार्केट में कितना पैसा लेने का है और कितना पैसे देने का है, लाइक दैट। ओके अकाउंटिंग में यदि मुझे कोई अपना बंदा है, कोई भी क्रेडिट क्लाइंट है, यहाँ से भी हम लोग देख सकते हैं कि क्रेडिट क्लाइंट का देखिए आप और अमोल है जो मेरा एम्प्लॉई है तो उसके ऊपर यानी आउटस्टैंडिंग कितना रुपीज़ बाकी है, 5,378 रुपीज़, लाइक दैट। सो दिस इज ऑल अबाउट द कंप्लीट डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ, तो सिंपल है, सेटिंग से आपको पेट्रोल पंप को कॉन्फिगर करना है, डेली लॉग से डेली एंट्री करनी है और मंथ के एंड में आपको जैसे चाहिए वैसे आप रिपोर्ट निकाल सकते हो फ्रॉम द रिपोर्ट्स। ओके सो अदर देन दिस ऑल यू कैन डू ऑल द थिंग ऑल द एंट्रीज विद द हेल्प ऑफ मोबाइल एप्लीकेशन ऑल्सो। सो ये रिपोर्ट्स हैं हमारे पूरे, कौन कौन से रिपोर्ट्स हम लोगों को मिल रहे हैं, और उसके बाद में इफ़ यू रियली इंटरेस्टेड फॉर दिस सॉफ्टवेयर तो यू प्लीज़ कॉन्टैक्ट टू अस ऑन क्विंट एसेंशियल इन्फॉर्मेटिक्स सिस्टम, मेल अस ऑन info.qssystems@gmail.com, कॉल अस ऑन 9960586464। थैंक यू।